सर्दियाँ शुरू होते ही जब तबीयत हो नरम तब ये गरम गरम काढ़ा ज़रूर बनाएं। सबसे पहले 1 इंच अदरक, 2 से 3 लौंग, 1 हरी इलायची, 5-7 काली मिर्च और 1 चम्मच सौंफ को मैंने कूट लिया है। एक पैन में 1 से 1.5 गिलास पानी के साथ इसे उबालने के लिए रखना है। साथ ही 1 चम्मच दालचीनी पाउडर और 1 चम्मच गुड़ का पाउडर ऐड किया है। उसे आधा होने तक अच्छे से काढ़ लेना है और ये गर्मा गर्म काढ़ा बनकर तैयार है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहो, मस्त रहो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।